अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन होने की वजह से कफ एंड कोल्ड या सर्दी, जुकाम और खांसी की समस्या अक्सर बहुत परेशान करती है। इसलिए हम तुरंत ही बिना डॉक्टर की सलाह के दवाइयां लेना शुरू कर देते हैं, जैसे एंटीहिस्टामिनिक्स, पैरासीटामोल, कफ सिरप, जिनके बहुत ही साइड इफेक्ट होते हैं। इनसे बचने के लिए आप या तो शुरुआत में घरेलू नुस्खे अपना सकते हैं या फिर कुछ आयुर्वेदिक दवाइयों का भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप च्यवनप्राश का प्रयोग करें, कफ वाली खांसी होने पर सीतोपलादी चूर्ण में शहद मिलाकर प्रयोग करें और सूखी खांसी होने पर सीतोपलादी चूर्ण में मलाई या घी मिलाकर प्रयोग करें। ऐसा आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। या फिर त्रिकटु चूर्ण का भी इसी प्रकार से प्रयोग किया जा सकता है। पूरे दिन में हल्का हल्का गुनगुना पानी पिएं और दिन में 1 से 2 बार स्टीम इनहेलेशन करें।